Hi everyone, welcome back to my channel and today I'm going to review newly launched Foxtail Tinted Sunscreen. It's SPF 50 plus PA rating plus, means it has 4 times plus and it mentioned it's ultra matte SPF plus primer, like it's give you a primer touch plus ultra matte finish like dry touch plus it's also water resistant, it claims, you know. And also it's best for combination to oily skin type. Well, मैंने इसका टेंट टेस्ट किया है only one time and to be very honest मुझे नहीं लगा है कि मेरी स्किन टैन हुई है, but still मुझे और try करना है. And yes, मैं आपके साथ उसका live review share नहीं कर सकती हूँ because मैंने before shoot कर लिया था and after shoot I was so tired and so frustrated, तो मैं shoot नहीं कर पाई. But I'll try for more days, tint test करूँगी and अपना experience भी आपके साथ share करूँगी. Now I'm going to talk about the texture and my experience. So now let's begin. Okay, let's talk about the ingredients first. So it has first or second ingredient, it's silicone and 20% zinc oxide plus vitamin E. So ingredients are quite good. And if I talk about the texture is something like mousse and it takes time to blend. Like अगर आपने sunscreens बहुत सारी try की हैं तो कुछ sunscreens जो होती हैं अच्छे से blend नहीं होती हैं अपने face पे. It takes time like more than 5 minutes. So इसकी जो blending process है ना मुझे बहुत ज़्यादा ख़राब लगी है. Not so bad but yeah, if I compare with the other sunscreens, so इसकी जो blending process है it's not that great. So yeah, ये इसका एक minus point आप बोल सकते हो. And finish is something semi matte finish look, either dewy finish दे रहा था, ये completely matte, either बहुत अच्छा matte look नहीं दे रहा था on my skin, like I have a oily acne prone skin, तो मुझे ये matte finish नहीं दे रहा था, it's give me a semi matte finish look और dewy finish. So मुझे इसका जो finish है ठीक ठाक लगा है, not so best. But it's quite good. मुझे oily and sticky बिल्कुल भी नहीं लगा है. Like बहुत सारी sunscreen होती हैं जो मुझे बहुत ज़्यादा sticky and greasy लगती हैं after blending. तो मुझे ये ऐसी sunscreen नहीं लगी है. Even मुझे इससे बिल्कुल भी sweating की problem नहीं हुई है. And yes, this sunscreen is 101% water resistant, which is I love. Like अगर आप humid climate में रहते हो ना तो आपको water resistant sunscreen ही use करनी चाहिए क्योंकि वो बहुत easily you know remove नहीं होती है. And does it transfer on the clothes? So ये थोड़ा बहुत transfer होता है, fully you know transfer proof नहीं है, it's transfer a bit. Okay, now I'm going to share a pros and cons. तो आप easily decide कर सकते हो कि ये आपको sunscreen buy करनी है या नहीं. So first is blending process. So blending process में मैं इसमें cons में डालूँगी क्योंकि कुछ sunscreen जो blending process में time लगाती हैं तो उससे sweating की problem हो सकती है. Somehow सबके साथ ऐसा नहीं है but oily skin वालों के साथ ऐसा हो सकता है. And plus point इसका ये है, pros आप बोल सकते हो, it's give me a सेमी मैट फिनिश लुक, तो मुझे इसका फिनिश अच्छा लगा है. एंड सेकेंड इट्स इट डजेंट लुक एशी और यू नो डल, मुझे ये बिल्कुल भी डल आइदर एशी नहीं लगी है, तो ये इसका प्रोज है. एंड थर्ड इज़ स्वेट रेजिस्टेंट. इसके लिए मैं थोड़ा सा कन्फ्यूज हूँ बिकॉज इसमें बहुत ज़्यादा सिलिकॉन है प्लस ये जो इसका फिनिश है मुझे सेमी मैट फिनिश लगा है. एंड मुझे लगता है कि स्वेटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि इसकी ब्लेंडिंग प्रोसेस इज़ नॉट दैट ग्रेट, तो ये मैं कौन से डालूँगी कि स्वेट प्रूफ नहीं है प्लस एंड ऑल्सो इट्स नॉट ट्रांसफ़र प्रूफ, तो मैं इसके कौन से डालूँगी. एंड प्लस भी ये डालूँगी ये सनस्क्रीन वाटर रेजिस्टेंट है. एंड प्रॉज में एक और चीज़ डालूँगी कि ये बिल्कुल भी स्टिकी एंड ग्रीसी मुझे नहीं लगी है. अपार्ट फ्रॉम दिस थिंग्स दिस सनस्क्रीन गिव मी अ गुड कवरेज लाइक बीबी क्रीम और सीसी क्रीम विच आई वॉन्ट. लाइक मुझे ऐसी टिंटेड सनस्क्रीन्स पसंद है जो थोड़ा बहुत कवरेज दे ताकि मुझे कुछ और फाउंडेशन यूज़ करने की ज़रूरत ना पड़े, स्पेशली अगर मुझे थोड़े बहुत एक्नी मार्क्स हो तो. राइट नाउ आई डोंट हैव एक्नी मार्क्स बट स्टिल जब मुझे होते हैं तो थोड़ा बहुत जब स्कारिंग छोड़ते हैं एक्नी देन आई फील कि मैं बीबी क्रीम आइदर सीसी क्रीम यूज़ करूँ. So this sunscreen is overall good. मैं best नहीं बोलूँगी, I would rate 4 out of
5, तो यू कैन डिसाइड कि आपको बाय करनी है या नहीं, क्योंकि समहाउ ये थोड़ी सी ब्लेंडिंग प्रोसेस में प्रॉब्लम है, तो माइट बी स्वेटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है. इसमें सिलिकॉन है एंड इट हैज़ मोस्ट काइंड ऑफ टेक्सचर, तो आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको बाय करनी है या नहीं. एंड हियर्स द वीडियो एंड आई होप यू फाउंड दिस वीडियो हेल्पफुल. इफ येस देन प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. एंड टिल सी यू नेक्स्ट, बाय बाय एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग.